तो ये फ़ोन स्विच ऑफ हो गया है। अभी ये अप बटन और डाउन बटन, अप और डाउन, ये पावर अप है और ये वॉल्यूम का डाउन बटन, दोनों को साथ में प्रेस करके रखना है। ठीक है, अप ये पावर वाला, ये डाउन वाला, दोनों को साथ में। जैसे ही आईटेल लिखा आ जाता है, आईटेल का लोगो, इसको छोड़ देंगे। ठीक है, इसको छोड़ देंगे और इसको डाउन बटन को प्रेस करके रखिए। देखिए आ गया अभी। तो इसका पैटर्न लॉक हो गया, पिन लॉक हो गया। तो अभी रिमोट इस सिस्टम में आ गया है, देख सकते हैं आप। तो इसको अभी वाइप डाटा फैक्ट्री रीसेट, देख सकते हैं वाइप डाटा फैक्ट्री रीसेट, और इसको आके ओके कर देना। पावर बटन फिर से प्रेस करेंगे, कैंसिल फैक्ट्री डाटा रीसेट। तो हमको डाटा इसका डिलीट करना है। और एक बात और है कि आपका फ़ोन में जितना भी डाटा रहेगा सब डिलीट हो जाएगा। उसका डाटा को मेंशन करने का मतलब डाटा को बचाने का कोई तरीका नहीं है। जितना भी डाटा रहेगा सब डिलीट हो जाएगा। ठीक है, तो डाटा कोई भी नहीं रहेगा, डाटा सब ख़त्म हो जाएगा। तो चलिए फैक्ट्री डाटा रीसेट पे आते हैं और फिर से पावर बटन को प्रेस करते हैं। और ये देखिए वेटिंग डाटा का, फॉर्मेटिंग डाटा का ऑप्शन आ गया है। तो देखते हैं, थोड़ा टाइम लगेगा। तो ये देखिए आ गया रिबूटिंग सिस्टम। अब रिबूटिंग सिस्टम फॉर ओके कर देंगे। तो फ्रेंड देखिए अभी मेरा फ़ोन ऑन हो गया है। ठीक है, और जितना भी लॉक है सब लॉक मेरा रिमूव हो गया है। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि ऐसा ही नया नया वीडियो आपको सबसे पहले मिल जाए। ठीक है, और वीडियो हेल्पफुल होगा तो थोड़ा सा लाइक कर दीजिएगा, लाइक करने में क्या जाता है। और चैनल को मेरे सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं दोस्तों। थोड़ा टाइम लगेगा इसको ऑन होने में। ठीक है, वीडियो देखते रहिए, इसकी मत करिएगा। और आप लोग कमेंट करिए, कमेंट में बताइएगा कि मेरा वीडियो कैसा लगता है। और बताइए किस टॉपिक पे आप लोगों को वीडियो चाहिए। कोशिश करेंगे कि वीडियो देने के लिए, जितना मेरे से होगा हम बना लेंगे दोस्तों वीडियो। तो देखिए अभी स्टार्ट का बटन आ गया है, तभी स्टार्ट में क्लिक
वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि ऐसे ही नया नया वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और वीडियो करने में बहुत मेहनत होता है दोस्त, एक लाइक तो कर ही सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।